दोस्तों, अलरियाज एंड ब्रदर्स का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में अभी आपको वाजे कर रहे हैं जी। सैलेज मशीन जमा मिनी ट्रैक्टर रेपर, दोनों चीज़ें डेयरी फार्मिंग सेक्टर के अंदर एक इनकलाब है जी, यानी एक मुफरद चीज़ें हैं। इनके मतलब आपको डिटेल अभी वीडियो में आगे चल के दे देते हैं। सबसे पहले हम शुरुआत लेंगे जी मिनी ट्रैक्टर से। मिनी ट्रैक्टर में आपको दो तरह के रेपर मिलते हैं। एक ये इसके आगे लगा हुआ आपको नज़र आ रहा है, एक साथ ही हम आपको पिक्चर की सूरत में, तस्वीर की सूरत में दिखा रहे हैं। अब ज़रा सैलेज मशीन के मुतल्लिक़ भी डिस्कस कर लेते हैं। मकई का सीज़न अभी चूँकि शुरू है, सैलेज का सीज़न एक्चुअली शुरू है अभी, तो ये अभी आपको सैलेज मशीन दिखा रहा है 2025 मॉडल। डिलीवरी के लिए दोनों चीज़ें तैयार हैं, इसलिए हमने आपके साथ ये वीडियो शेयर की। एक दोस्त है हमारे साथ जी डस्का साइड से, इनका ऑर्डर है और इसके मुतल्लिक़ अभी आपको डिटेल दे देते हैं कि ये जो ट्रैक्टर जमा सैलेज मशीन दोनों ही डेयरी फार्मिंग के अंदर बड़ी सहूलत की चीज़ें हैं। इस मिनी ट्रैक्टर के ज़रिए से आप गंदम, तिल, बाजरा, मकई, ज्वार, हर तरह की फसलों की कटाई करते हैं। हत्ता के लूसन और बरसीम वगैरह के लिए भी रेपर हम इसके ज़रिए आपको देते हैं। हाइड्रोलिक सिस्टम इसके अंदर लगा हुआ है, यहाँ से अभी आपको वाज़े कर रहे हैं। बड़ी ही कमाल की ये जदीद तर्ज पर जो इसको तैयार किए गए। इसके अंदर जो एयर एग्जॉस्ट है जी ऊपर आपको दिया गया, ये अभी आपको वाज़े कर रहे हैं। लाइट अगेन यहाँ से वाज़े कर रहे हैं। 4 गेयर हैं जी इसके पावर को मेंटेन करने के लिए। फ़ी एकड़ पेट्रोल के ज़रिए ये चलता है और फ़ी एकड़ तकरीबन 2 से लेकर 2.5 लीटर, 2.25 लीटर तक आपका ख़र्चा आ जाता है। एक दिन में आप नॉर्मली इसके ज़रिए वर्क करते रहो, 6-7 एकड़ की कटाई आप आसानी कर लेते हैं। रेपर भी आपको वाज़े कर रहे हैं। बड़े साइज़ का रेपर इस्तेमाल किया गया जी, बड़ी फसलों को भी काटे। यहाँ से अभी आपको दिखा रहे हैं इसका सेल्फ सिस्टम जो है, स्टीयरिंग स्मूथ है। इसकी कटाइयाँ बैक साइड पे हैं जी। बड़ी गुड्डी वाले टायर दिए गए ताकि खाला बनना वगैरह भी आसानी आप इसके ज़रिए से गुजर सकें। हाइड्रोलिक सिस्टम अच्छा है, बेहतरीन है। वर्किंग में ये बेहतरीन चीज़ है जी। और इसका जो बनावट इस तर्ज पर की गई है कि ये बज़ात खुद चले भी बेहतरीन अंदाज़ के अंदर। सैलेज मशीन हमेशा से कामयाब अलरियाज की माशाल्लाह से। अभी आपको इसका मुतल्लिक़ भी बता रहे थे। ये इसका बूम है, यहाँ पर हम इसको लगाते हैं। लगाने के बाद आप इसको ट्रैक्टर के ज़रिए पीटीओ के साथ चलाते हैं जी। ये भी आपको वाज़े कर रहे हैं जी। फ़ी एकड़ तकरीबन 16 से 18 लीटर इसके अंदर एक एवरेज ख़र्चा निकल आता है डीजल का। आपका कमाई करनी है, आपने कमर्शियल चलाना है, इससे बेहतर मशीन आपको पूरे पाकिस्तान में ढूंढने से नहीं मिलेगी। ये इसके अंदर आपको इमरजेंसी लीवर भी दिया गया यहाँ पर। फ़ी एकड़ तकरीबन आपका 18-20 लीटर से नीचे ख़र्चा होता है। और जो इसके ज़रिए आपकी कमाई का जो है तल्लक, वो आप अपने मकामी इलाके के हिसाब से इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन सीज़न के अंदर ये मशीन आपको कीमत पूरी करके देती है इंशाल्लाह। ये हमारा आपसे चैलेंज है, अगर आप इसको प्रॉपर काम करते हैं तो। ये इसके अंदर आपको थ्रेशर वेट दिखा रहे हैं जी, बड़े काम की चीज़ है। इन्हीं चीज़ों को लेकर, ये वाली सहूलतों को लेकर ये मशीन ज़रा मुनफरिद हो जाती है, जो कि आम आपको मार्केट में मॉडल मिलते हैं। डे बाई डे इसके अंदर बेहतरी की गई है। जहाँ पर ज़रूरत थी वहाँ पर आपको इसके अंदर बेहतरी हर जगह पर नज़र आएगी। ये देख रहे हैं आप एडजस्टमेंट्स इसकी, जिधर भी ज़रूरत है हर जगह आपको इसकी सारी ऑप्शंस मिल जाती हैं। ग्रेस के लिए ग्रेस निपल्स भी दिए गए हैं जी। टायर 6 प्लाई के पैंथर के इस्तेमाल किए गए। बड़े फ्रेम के अंदर ये तैयार करता है, मजबूत और वज़नी फ्रेम। यहाँ पर से अभी आपको वाज़े कर रहे हैं। 4 बेल्ट वाली पूरी इसके अंदर लगाई गई है। कुतरे की एडजस्ट के लिए भी ऑप्शन दे दी है माशाल्लाह से। हाइट इसकी बात करेंगे तो तकरीबन 12 फुट तक है। बेसिक बुनियादी चीज़ें हमने दोनों मॉडल्स की आपके साथ शेयर कर दी। आप जो भी दोस्त डेयरी फार्मिंग के मुतल्लिक़ जानवर लेकर बैठे हैं, 50, 60, 100, 200 जानवर जितने भी, तो परेशानी आपके लिए होती है लेबर की शार्टेज को लेकर, और भी कोई किस्म के मसले होते हैं। मसरूफियत में आपका टाइम अगर कम भी है तो आपने इन 2 इम्प्लीमेंट्स, इन 2 औज़ारों के ज़रिए से कटाई भी कर सकते हैं, क्रशिंग कुतरा भी आप ना बासानी कर सकते हैं जी। ये अभी आपको वाज़े कर रहे हैं हम। दोनों ऑप्शंस हैं इस वक्त, मुनासिब कीमत के अंदर हैं। व्हाट्सएप के ऊपर अभी आप हमसे रब्ता करके इन दोनों के मुतल्लिक़ एक पैकेज हमने स्पेशल जो है वो भी आप ले सकते हैं। दोनों की फ़र्दन कीमत आप पूछना चाहते हैं वो भी पूछ सकते हैं। हर तरह की कोई भी और टेक्निकली मालूमात आपको चाहिए, आप हमसे हर तरह की मालूमात भी ले सकते हैं। यहाँ से अभी हमने ट्रैक्टर के मुतल्लिक़ आपको पहले वजाहत कर दी है जी। 4 गेयर इसके अंदर लगे हुए हैं, फॉरवर्ड के, एक रिवर्स गेयर भी लगा हुआ है। कटाई के लिए 2 तरह के रेपर इसके साथ आपको मिल जाते हैं। डेयरी फार्मिंग में नो डाउट इससे बेहतर आपको ऑप्शन कोई नहीं मिलने वाली। ये दोनों का कम्बिनेशन अगर आप ले लेते हैं तो आपकी जो ऑलमोस्ट 70-80% तक की परेशानी है वो आपकी ख़त्म हो जाती है। सैलेज भी आप अपना खुद का तैयार कर सकते हैं, यानी बाज़ारी सैलेज की परेशानी भी आपकी ख़त्म हो जाती है। और सैलेज मशीन वैसे ही बड़ी देर पर है, मजबूत है, गारंटी के साथ है जी। इसके साथ पूरी किट हम आपको दे रहे होते हैं। हत्ता कि ये जो बूम है इसका, ये 360 मूवेबल, हर तरह की सहूलत हमने रखी है। अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए भी बेहतरीन चीज़ है ये। इस पर छोटे बड़े मॉडल सारे आपको मिल जाते हैं। और कमर्शियल तो वैसे ही ये कामयाब है शुरुआत से ही। इस मशीन में रिपेयरिंग का ख़र्चा आपका कम निकलता है। ओवरऑल जो बेसिक जितनी बुनियादी चीज़ें थी हमने आपके साथ शेयर की हैं। मज़ीद कोई भी किस्म की मालूमात के लिए आप हमारे दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। स्पेशली जो डेयरी फार्मर दोस्त हैं उनके लिए बड़ी सहूलत है, और जो लोग कमर्शियल तौर पर इन दोनों मशीनों का इस्तेमाल करना चाहेंगे उनके लिए भी ये मशीन जो है हमेशा आपको कारआमद रहेगी। वीडियो हमारा ये मैसेज अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें। मज़ीद इस तरह की मालूमात के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें।